मसाला एग टोस्ट फ्रॉम माय किचन। इसे बनाने के लिए चाहिए एक बारीक कटा प्याज, आधा बारीक कटा शिमला मिर्च, एक बारीक कटा टमाटर, 2-3 बारीक कटी हरी मिर्च और ढेर सारा धनिया। मैंने यहाँ लिया है 2 अंडों का एग वाइट एंड योक और उसमें ऐड कर दिया प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च, हरी मिर्च, धनिया, लाल मिर्च हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर और हस्बे जायका नमक। अब यहाँ मुझसे ये गलती हुई कि ब्रेड स्लाइस था बड़ा और मैंने छोटे से बोले मिक्स कर दिया इंस्टेड ऑफ प्लेट। पैन में डालो बटर और ब्रेड और इसे मीडियम आंच पर पकाओ। और हाँ, ऊपर से अंडे के मिक्स का एक्स्ट्रा कोटिंग मत भूलना। बटर की जगह आप ऑयल या घी भी यूज़ कर सकते हो। इसे इतना देर पकाना है कि सब्जी ठीक से पक जाए एंड टडा, इट्स रेडी।